गाइस, मेरा नाम था अनीशा और मैं आपको अभी अपने परिंदों के अंडे दिखाऊंगी। चलो खाओ। ये तो बच्चे हैं ध्यानी। ओए देखो यहाँ पे तो बच्चे निकल आए हैं। ये तो देखो भाई, हमने पहले एक वीडियो बनाई थी लेकिन वो वीडियो हम अपलोड नहीं कर पा रहे। तो ये हमारे किंगर कबूतर हैं, गोल्डन नस्ल के। इनके ये 2 बच्चे हैं, आप देख सकते हो। ये किंगर है, चौधरी शफी साहब के घर की नस्ल है। ये किंगर गोल्डन इनको बोलते हैं। और ध्यानी ये यहाँ पे क्या है नीचे, ये यहाँ पे तो एक ही है क्या? बिल्ली ने तो नहीं खा लिया। ये तो मुझे नहीं पता यार, बिल्ली ने खा लिया। इसने एक ही दिया था। इसने एक ही दिया था। ओके। ये क्यों नहीं बच्चे दे रहा, इसका मुंह तोड़ दूंगा। नहीं यार, ये तो तेरे बर्ड्स हैं, इनका क्यों मुंह तोड़ेगा? तो ये यहाँ पे भी 2 अंडे हैं और यहाँ पे भी एक जोड़ा बैठा है। और ये हमारे डव्स हैं, यहाँ पे भी हैं और यहाँ पे भी हैं और यहाँ पे भी हैं। और ये भी एक जोड़ा है, यहाँ पे एक वाइट है और वाइट कलर का जोड़ा है। और तिहानी के ये हैं जी पैरट्स। ये तिहानी के पैरट्स हैं हमारे पास। ये 5 पैरट्स हैं। 10 पैरट बोलो। ये देखिए कितना प्यारा कलर है इसका। और 10 पैरट बोलो। 10 पैरट कैसे बोलूं चाचू? 1 2 3 4 5 6 7 8 10। ओके। 10 है। और हमारे पास यहाँ पे एक ब्लू फिशरी है, के अंदर है, तो शायद आपको नज़र आ रही होगी। और इसके साथ एक नर है, वो उड़ गया है कल। तो बस ये भी एक मादा रह गई है। ये भी थोड़े दिनों में इसकी वीडियो भी हम आपको दिखाएंगे। इसने बच्चे दिए हुए, अंडे दिए हुए, तो बच्चे देगी तो फिर हम आपको दिखाएंगे। तो आज की वीडियो यही है, सिर्फ हम आपको अपने बर्ड्स दिखा रहे हैं। फिर हम इनको अभी हम इनको दाना डालने लगे हैं। तिहानी दाना डालेगी और फिर हम आपको वीडियो दिखा। हाँ तिहानी दाना लेके आओ भाई। तो तिहानी आ गई है जी, दाने डालने लगी है। इसी वाले को डालने हैं। हाँ, इनको थोड़े इनको डालने हैं, थोड़े दूसरे वाले को डालने। आपने तो सारे नीचे गिरा दिए। तो ये जी तिहानी ने सारे दाने नीचे गिरा दिए। नीचे गिरा। ओके जी, ये भी हमारे पास कुछ डव्स हैं। तो तिहानी अब अपने दोस्तों को बाय बाय बोल दो कि नहीं भी दाना डाल दी। अब मैं उनको पूरे रखाऊंगा जो परिंदे हैं मेरे पास। अच्छा चलो, परिंदे तो सारे देख लिए हैं हमने। सारे दोस्तों को मैंने आपके सारे परिंदे दिखा दिए। नहीं सारे नहीं दिखाए, अभी तो और भी बहुत सारे हैं हमारे पास दोस्तों। वो फिर हम आपको टाइम टू टाइम दिखाएंगे। सब ने अंडे दिए हुए हैं, यहाँ पे भी एग्स हैं। ये भी किंगर कबूतर हैं। कबूतर नहीं है, देखो व्हाइट एंड सिल्वर। हाँ व्हाइट एंड सिल्वर है। चले जी ये। अच्छा चलो दोस्तों को बाय बाय बोल दो। बाय बाय नहीं बोला, गर्मी में खड़े हो पूरे काले हो जाओगे। अच्छा चलो ठीक है। हमारे पास ये भी है, ये भी है, ये भी है। चलो ये सारे उन्होंने देख लिए, ये सारे देख लिए। थैंक यू जी, आपने तिहानी के बर्ड्स देखे। अभी हमने इनकी सफाई नहीं की हुई क्योंकि हमारी फ़िलासफ़ी कुछ और है इसके हवाले से। इसके ऊपर हम बात करेंगे आपके साथ बाद में। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।